अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त आपका भाई शेख शहबाज आपको बर्ड्स लेवर शेख शहबाज यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक अकाउंट से खुशामदीद करते हैं। आज आपके साथ अपने घर की एक बड़ी ब्रीडर फीमेल जो है टेडी फीमेल, उसका शौक शेयर करेंगे। तो लास्ट ईयर भी इसका बच्चा अच्छा परफॉर्म किया था जेड में, और इस दफ़ा भी जेड में अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी इसकी परफॉर्मेंस आई है। तो चलते हैं शौक की तरफ। उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। माशाल्लाह, ये हमारी बड़ी ब्रीडर टेडी फीमेल, माशाल्लाह। ये इसका आइस क्लोजअप, माशाल्लाह। ये इसका दूसरा आइस क्लोजअप, ये इस फीमेल का फ्रंट, ये इस फीमेल का पर। ये क्रीज में लगी हुई है इसने पर अंदर से, और बाहर से मेन जो वो भी गिराए हुए, माशाल्लाह। ये इसका दूसरा पर, ये पर अभी इसके आ रहे हैं गिराए में पर इसने, इसकी टेल, और माशाल्लाह माशाल्लाह ये इस फीमेल का फुल व्यू। अब आपके साथ इस फीमेल को केज में छोड़ के शौक शेयर करते हैं। माशाल्लाह, ये हमारी बड़ी ब्रीडर टेडी फीमेल, उसका शौक शेयर किया जा रहा है। ये सब आप दोस्तों के साथ, आपके साथ जितने भी बर्ड्स का शौक शेयर किया जाता है, बेसिकली ये सारे रिजल्टेड कबूतर है। उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। काइंडली कमेंट सेक्शन में आप दोस्त बताइएगा जरूर। माशाल्लाह, बहुत ही लाजवाब और बहुत ही परफॉर्मर कबूतर जो इस टाइम आपकी स्क्रीन के ऊपर आपके साथ शौक शेयर किया जा रहा है। माशाल्लाह। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त अपने भाई शेख शहबाज उसको इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।